रहे थे वाई डू वी फॉल इन डिस्कस अबाउट ना, तो एक और कर लो द पॉइंट दैट इज द डिफरेंस बिटवीन द कंजेनिटल एंड एक्वायर्ड डिजीजेस. देयर आर द टू टाइप्स ऑफ द डिजीजेस आल्सो यू हैड डिस्कस्ड अबाउट द ड्यूरेशन ट्रांसमिशन. ड्यूरेशन पे यू हैड डन द एक्यूट एंड क्रॉनिक डिजीज. ड्यूरेशन पे कम्युनिकेबल नॉन कम्युनिकेबल इंफेक्शन वाली. एक और कर लो डिजीजेस दैट इज द कंजेनिटल ठीक है जी. ये भी कर लो कंजेनिटल एंड एक्वायर्ड. नाउ व्हाट आर द मेन डिफरेंस बिटवीन द कंजेनिटल एंड एक्वायर्ड डिजीज. एनीवन कैन टेल? एनीवन कैन टेल द डिफरेंस बिटवीन कंजेनिटल एंड एक्वायर्ड? एनीवन? नो. राइट डाउन. Congenital disease जो होते हैं, these are the diseases which are acquired from parents. ठीक है, these are acquired from parents. ठीक है जी. या you can say पहले आप congenital में you can write down कि these are present since birth. Congenital जो है, these are present since birth and acquired those diseases which we acquired through our lifetime. Okay, the diseases which we acquired from our lifetime after birth. Okay, after birth acquired karte hain the diseases which are acquired from the surrounding. We can also write down acquired from surrounding. जो डिजीजेस हम एक्वायर करते हैं सराउंडिंग में से उसको हम बोलते हैं एक्वायर्ड डिजीज. ठीक है, दिस इज प्रेजेंट सिंस बर्थ. सो दिस इज आल्सो कॉल्ड द बर्थ डिफेक्ट. दिस इज आल्सो कॉल्ड बर्थ डिफेक्ट. दिस डिजीज इज अदर नेम ऑफ दिस वी कैन से बर्थ डिफेक्ट. हम इसको बर्थ डिफेक्ट भी कहते हैं एंड दैट इज एक्वायर्ड एंड इट्स नेम इज नोसोकोमियल इन्फेक्शन. This is called other name, nosocomial infection. Other name of this acquired disease is nosocomial infection. Okay. This is present since birth. That is after birth. That is acquired from the surrounding. That is acquired होती है. That you learn मतलब gain करते हो या बाहर से you are getting it those diseases. This is birth defect. This is nosocomial infection. This is due to the mutation. Sometimes mutations, gene mutation, ये inherited है. These are inherited. ठीक है, non inherited. Right बेटा? इसमें मैंने कल भी आपको example भी लिखवाया था. कलर हाँ कलर ब्लाइंडनेस. ठीक है, एक्वायर्ड में हम कोई भी लिख सकते हैं कैंसर एनीथिंग दैट इज एक्वायर्ड आफ्टर लाइफ आफ्टर बर्थ वी आर एक्वायरिंग दैट आर कॉल्ड द एक्वायर्ड डिजीज. इज इट क्लियर बेटे? ठीक है, एक इसमें बस डिफरेंट पॉइंट जो आपको नजर आ रहा है दैट इज दिस वन. दिस इज कॉल्ड नोसोकोमियल इन्फेक्शन एंड दिस इज कॉल्ड द बर्थ डिफेक्ट. ठीक है, देन आफ्टर दैट द मोड ऑफ ट्रांसमिशन हाउ दीज डिजीजेस द बैक्टीरिया एंड वो हमने कर लिए थे. व्हाट आर द डिफरेंट मोड्स ऑफ ट्रांसमिशन ऑफ द डिजीज. व्हाट आर द डिफरेंट मोड्स. ठीक है, तो हमारे पास मोड्स क्या है. मोड ऑफ ट्रांसमिशन the two ways of mode of transmission that is direct and indirect. Direct mode of transmission and indirect. Right, Pete? Direct mode of transmission and indirect mode of transmission.
In this direct mode of transmission, there are the two different ways. Number one, that is the physical contact. Physical contact, that is through hug ho gaya, handshake ho gaya, that is the direct. ठीक है. And then second is the sexual contact. Right बेटे. That is the sexual contact. Physical, अब जो direct contact में physical contact है, what does it mean? जो diseases हैं, है ना, हम क्या कहते हैं कि the diseases which spread from the infected person, मतलब person to person जो है that disease is spreading, ठीक है, by touching infected areas. Sometimes किसी को ring worm है and when we are touch that, या उस person ने ही अपने ring worm को touch करा and after that we मतलब pick the glass and all that and you are also again you are picking that glass. So that is the direct because the germs will you will carry. So diseases which spread from person to person, okay, by infected area, by touching the infected area, or you can say another person, or by coming in the physical contact with the infected person, okay. So the objects you are touching, the infected person are touching the object, and after that you are touching those objects, so you will get, you will infected. So that infection, that is by touch, by handshaking ho gaya, hug kar rahe hain hum kisi ko, to wahan se when it is spreading, these are called the direct method, means physical contact. ठीक है. सेक्सुअल कॉन्टेक्ट में अब कुछ डिजीजेस ऐसी होती हैं जो बाय शेकिंग हैंड्स और हग करने से द डिजीजेस व्हिच डिजीजेस विल नॉट स्प्रेड. तो व्हाट आर दीज डिजीजेस एंड हाउ दे आर स्प्रेडिंग. दीज आर कॉल्ड द सम मेजर डिजीजेस जिसमें सेक्सुअल कॉन्टेक्ट आता है जो ट्रांसमिट नहीं होती फ्रॉम इन्फेक्टेड पर्सन से हेल्दी पर्सन को नहीं जाती बाय टचिंग एंड ऑल दैट. दीज आर कॉल्ड द सेक्सुअल कॉन्टेक्ट. ठीक है. अब ये सेक्सुअल कॉन्टेक्ट में कैसे होती है. ड्यूरिंग द सेक्सुअल कॉन्टेक्ट हो गया, सच डिजीजेस आर कॉल्ड एसटीडीज. इन डिजीजेस को हम बोलते हैं एसटीडीज, दैट इज सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज. दिस इज कॉल्ड सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज. ठीक है. इसमें हमने करे थे कॉमन एग्जाम, मतलब इसमें एग्जांपल करा था एड्स का. ठीक है, दैट इज एक्वायर्ड इम्यूनो डेफिशिएंसी सिंड्रोम. एड्स जो है एक्वायर्ड इम्यूनो डेफिशिएंसी सिंड्रोम. अब एड्स जो है दिस इज ऑल्सो स्प्रेड विद द लाइक सेक्सुअल कॉन्टेक्ट से एड्स होती है थ्रू एच आई वी वायरस. ठीक है, ह्यूमन इम्यूनो वायरस से इट इज स्प्रेडिंग. तो दिस इज कॉल्ड द सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज. नॉट ओनली एड्स, इसमें मैंने आपको दो एग्जाम्पल और भी पिछले बताए थे. वन इज द गोनोरिया एंड द सिफिलिस. जो एड्स है दैट इज द वायरल डिजीज. एड्स जो है वो वायरल है. सिफिलिस and gonorrhea, syphilis and gonorrhea, okay, these are the bacterial diseases. AIDS jo hai that is the viral disease, okay, or syphilis and gonorrhea, these are the bacterial disease, but this is also called the sexual contact. These diseases are spread from the sexual contact. Matlab there are direct method mein we will discuss the two ways. One is called the physical contact, that is by touching, by hugging, by touching the objects, even not by the person, by touching the objects. If they are using some objects with the infected area, like first they are touching their infected area and after that they are touching the objects, and you are using the same objects like towels ho gaya, brush hai, towels hai, glass hai, when you are using, so you will definitely get the. This is the reason aapne dekha abhi jab covid bhi hua to kya kar rahe hai, उनको क्वारंटाइन कर देते हैं. व्हाई क्वारंटाइन? क्योंकि उसमें क्या है कि वी डोंट वांट टू कीप इन टच विद दैट पर्सन, बिकॉज इफ वी विल इफ दे विल टच द प्लेट्स एज वेल एज एनी अदर ऑब्जेक्ट देन वी विल आल्सो गेट इन्फेक्शन. सेक्सुअल कॉन्टेक्ट दैट इज नॉट थ्रू द
टचिंग एंड हगिंग इट इज स्प्रेड फ्रॉम द थ्रू सेक्चुअल कॉन्टेक्ट. जिसमें एक है एड्स जो कि वायरल डिजीज है एंड द टू बैक्टीरियल डिजीज आर देयर दैट इज द सिफिलिस एंड द गोनोरिया. These are called the STDs, that is the sexually transmitted diseases. Second है indirect method. ठीक है जी. Second हमारे पास है जिया गांधी का join क्यों नहीं हो रहा. हाँ जी. Second है हमारे पास indirect method. अब जो indirect method है उसमें से सबसे पहले इनडायरेक्ट में थ्रू एयर. राइट. अब थ्रू एयर जिसको हम एयर बॉर्न डिजीज बोलते हैं. ठीक है. थ्रू एयर दैट इज एयर बॉर्न डिजीज. अब इसमें क्या होता है द डिजीज कॉजिंग माइक्रो ऑर्गेनिज्म. व्हेन वी आर स्नीजिंग कफिंग तो डिजीज कॉजिंग माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो है दे कैन स्प्रेड थ्रू द एयर एंड द अदर पर्सन दैट इज क्लोज टू द इन्फेक्टेड पर्सन व्हेन इट विल इनहेल. वही वो इनहेल कर रहा है देन द जर्म्स जो है मतलब सम पर्सन इज स्टैंडिंग नियर टू दैट पर्सन. ठीक है. जिसने स्नीज करा तो जो ड्रॉप जो एयर में उसके ड्रॉपलेट्स आए एंड देन वी विल इनहेल दैट वन सो वी विल गेट द इन्फेक्शन दैट इज थ्रू द एयरबॉर्न डिजीज. ठीक है. इज इट क्लियर बेटा. दीज डिजीजेस जो है मतलब न्यू इन्फेक्शन होती है तो इन यू कैन से लिविंग कंडीशन दीज डिजीजेस स्प्रेड रैपिडली. कॉमन कोल्ड है ट्यूबरक्लोसिस है. अच्छा दीक्षा यू आस्क अबाउट द निमोनिया ना. निमोनिया भी इसमें आता है. कॉमन कोल्ड निमोनिया इज ऑल्सो इन्फेक्शन डिजीज. इट्स नॉट नॉन इन्फेक्शन. ठीक कर लेना. कॉमन कोल्ड टीबी निमोनिया ये जो है एयर बॉर्न डिजीजेस है. फर्स्टली कोल्ड जो है जब वो बहुत बिगड़ जाता है देन निमोनिया. ठीक है. सेकेंड लिखो थ्रू कंटामिनेटेड फूड एंड वॉटर. थ्रू कंटामिनेटेड पर्टिकुलर है बिकॉज द डिजीजेस जो डिजीज कॉजिंग ऑर्गेनिजम्स हैं कुड ऑल्सो स्प्रेड बाय द कंटेमिनेटेड फूड एंड वाटर. सच डिजीजेस आर मतलब मच मोर यू कैन से स्प्रेड इन द कह सकते हो एब्सेंस ऑफ द प्रॉपर हाइजीनिक कंडीशंस. जब आपकी हाइजीनिक कंडीशंस ड्रिंकिंग वाटर दैट इज नॉट प्योर देन दीज डिजीजेस विल स्प्रेड. मतलब थ्रू दिस द डिजीजेस विल स्प्रेड. जिसमें सबसे मेन आपके पास आता है कोलरा टाइफाइड. ठीक है. आपके पास कोलरा टाइफाइड और आप कह सकते हो अमीबिक डिसेंट्री. व्हेन यू आर पर्सनल हाइजीन लाइक मतलब आपके आसपास सारी चीजें साफ नहीं है. हाइजीनिक कंडीशंस आर नॉट देयर. आज आप खाना जो है वो स्ट्रीट फूड खा रहे हो एंड दैट इज नॉट कवर्ड या वो अच्छे हाथों से बना नहीं है. इन्फेक्टेड पर्सन है. फूड सही नहीं है. ऑयल सही नहीं है. ठीक है. समटाइम वी आर ईटिंग द पकौड़ाज एंड ऑल दैट एंड दी आर यूजिंग दैट टू मेक द पकौड़ाज. दे आर यूजिंग द ऑयल जो पिछले 3-4 महीनों से समटाइम वो चल रहा है. तो दैट इज नॉट फिट फॉर अस. ठीक है. वॉटर है. If we are throwing the garbage in the water and we are drinking that water, so definitely the diseases will spread. That is the indirect method. Number one, through air. Number two, through contaminated food and water. Then the... Bata, theek hai, clear hai na? Ki if we are washing our clothes, aap garbage fank kar rahe ho, wash kar rahe ho clothes ko, the water will be definitely polluted hoga. When the other person, matlab rivers mein sometimes you saw in rivers the people used to wash their clothes, wash their animals, okay, utensils, sab kuch wahi clear kar rahe hain. And after that, when the water jo hai that is flowing, hai na, the aage jo chal ke jo person hai, when they are taking that water, so they will contain all the jo microorganisms. The microorganism that passes through the flowing water and they carry these microorganisms to
water, and when they will drink this water, so definitely they will cause a, it will cause a diseases to them. Okay. Third, likhe through vector. Third is vector. Second, contaminated food and water. First, through air. इसको एयरबॉर्न डिजीज बोलते हैं. एंड थर्ड सेकेंड इज कंटेमिनेटेड फूड एंड वाटर. थर्ड वन इज थ्रू वेक्टर. अब थ्रू वेक्टर क्या है कि सम एनिमल्स जो मतलब एनिमल्स हैं दे ट्रांसमिट द डिजीजेस डिजीज कॉजिंग माइक्रो ऑर्गेनिज्म फ्रॉम सिक पर्सन टू द अनदर. मतलब जो होस्ट है उसको प्रॉब्लम करना, जिसमें सबसे मेन हमारे पास वेक्टर क्या है, थ्रू एजेंट्स. Vectors means through agents. जब हमारे पास कोई एजेंट है जो इन्फेक्टेड पर्सन से डिजीज कॉजिंग ऑर्गेनिज्म लेके हेल्दी पर्सन के अंदर डाल रहा है, दैट इज थ्रू द वेक्टर. जिसमें आपके पास सबसे मेन मैंने बताया आप लोग करते हो मॉस्किटो, बट हाउस फ्लाई इज द नो डाउट हाउस फ्लाई आपके अंदर वैसे नहीं कर रहे. हाउस फ्लाई इज द मोस्ट डेंजरस क्योंकि वो जहां पे भी when it will stick, तो it will carry the germs with the mouth and the like foot part and releases the germs over there on the food items. यहाँ पे through agent में we will discuss the malaria. ठीक है, female mosquitoes जो है anopheles है, ठीक है, वो ये cause करती है. Is it clear बेटे? ठीक है, यहाँ लिख लो malaria that is by the female anopheles. ठीक है, डेंगू दैट इज टू द एडिस, एडिस मॉस्किटो है, एडिस मॉस्किटो. ठीक है, तो नंबर ऑफ द डिजीजेस जो है हाउस फ्लाई तो मैं सबसे मेन बोल रही हूँ कि सबसे मेन जो वेक्टर है, एजेंट है डिजीज कॉजिंग माइक्रो ऑर्गेनिज्म को इधर से उधर पहुंचाने वाला, सबसे मोस्ट डेंजरस जो है दैट इज द हाउस फ्लाई. Housefly is the most dangerous vector, most dangerous organism, because normally you saw housefly मतलब everywhere, है ना? When they will sit on your excreta or the animal excreta or the garbage, and after that the जो germs है it will stick to their mouth and the foot part. ठीक है, when they will move or fly over the other places they will release the germs over there. सबसे डेंजरस जो है दैट इज द हाउस फ्लाई. वन इज द मॉस्किटो, हम इसमें कर रहे हैं मॉस्किटो, एंड द सेकेंड वन इज हाउस फ्लाई. ठीक है, यहां तक ठीक है बेटा? ठीक है, और भी हम ले सकते हैं. हाउस फ्लाई में आप ले सकते हो जैसे उस मतलब हाउस फ्लाई हो गया, सैंड फ्लाई. आप हाउस फ्लाई में लिखो, यहां लिखो सैंड फ्लाई. राइट डाउन सैंड फ्लाई. ठीक है, बहुत सारी होती हैं. दीज एनिमल्स आर लाइक द इंटरमीडिएट्स. ठीक है जी, दीज आर कॉल्ड द वेक्टर्स. ठीक है, कॉमनेस्ट वेक्टर जो है हम जो इस चैप्टर में हमने सबसे ज्यादा यूज किया है दैट इज द मॉस्किटो. इज दिस पॉइंट क्लियर बेटे? यहां तक डाउट? देन थ्रू सॉइल. पहला हो गया थ्रू एयर, सेकंड थ्रू फूड एंड वाटर, कंटामिनेटेड फूड एंड वाटर, थर्ड थ्रू वेक्टर, फोर्थ वन इज थ्रू सॉइल. मिट्टी से How we will get the infection? हाँ जी जब जी. Then you can say through soil. Soil से हमें जो है आपको पता है कि infection carry करते हो. Then the tetanus. ठीक है. अब how it is spreading? इसका causal agent कौन सा है? इसका causative agent कौन सा है? Bacteria. Causal agent जो है that is the bacteria. राइट, इट्स कॉजल एजेंट कॉल्ड बैक्टीरिया. बैक्टीरिया कौन सा होता है? क्लोस्ट्रिडियम टेटनाई. बैक्टीरिया कौन सा है? क्लोस्ट्रिडियम
क्लोस्ट्रीडियम रेटिनम. क्लियर. अब थ्रू एनिमल्स देन द फिफ्थ वन इज अब नेचुरली थ्रू एनिमल्स कैसे डिजीजेस स्प्रेड होती है वो आपको पता है. सबसे सिंपल एग्जांपल हमने करा था रेबीज. हमने इसको सबसे सिंपल एग्जांपल करा था रेबीज. रेबीज किससे होती है? बाय द विद द बाइट ऑफ द डॉग एज वेल एज द मंकी. When the dog and monkey they bite, then they transfer the rabies, जो उसके मतलब through rabies है, through their bite they transfer their germs. ठीक है? It's the bite of dogs and monkeys. ठीक है? यहाँ तक doubt? Anyone is having any doubt?